इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप घर पर ही एक अच्छा जैविक या ऑर्गेनिक तरल खाद को आसानी से घर पर ही कैसे बना सकते हैं इस तरल जैविक खाद से आपके जो भी प्लांट्स है घर पर वो मस्त हो जाएंगे चाहे वो फूल हो या फिर सब्जियाँ आगे जानकारी देने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखिए और मेरी आपसे ये भी रिक्वेस्ट है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा सब्सक्राइब करने का लिंक नीचे दिया हुआ है वहाँ पर जाइए और क्लिक करिए तो अपने आप सब्सक्राइब हो जाएगा और साथ में सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है तो चलिए अब शुरू करते हैं कि कैसे आप भी अपने घर पर एक अच्छा तरल जैविक खाद अपने पौधों के इस्तेमाल के लिए कैसे बना सकते हैं जिससे आपके पौधे मस्त हो जाएं प्लांट्स को मस्त कर देने वाला तरल खाद बनाने के लिए क्या-क्या सामग्री लगेगी इसको आप नोट कर लीजिए सबसे पहले आपको कोई एक कंटेनर या बाल्टी ले लीजिए फिर हम जो सरसों की खली है या नी की खली या फिर मूंगफली की खली जो भी मिले आप उसको एक किलो ले लीजिए और बाल्टी में सबसे पहले आप 10 लीटर पानी ले लीजिए फिर उसमें जो खली है एक के जी उसको उसमें डाल दीजिए साथ ही उसमें आप 100 ग्राम चाय की पत्ती और 100 ग्राम कॉफी का भी इस्तेमाल करें और इसमें अच्छा रिजल्ट आने के लिए आप इसमें सौ ग्राम का भी इस्तेमाल कीजिए इन सभी चीजों को आप 10 लीटर वाले जो बाल्टी हमने ली है उसमें इसको मिला थी थी है। और ये जो सोल्यूशन तैयार होगा उसको हमें करीब सात दिन तक रखना है और सात दिन बाद ये अच्छा से फर्मेंट हो जाएगा और खाद तैयार हो जाएगा और बीच में हमें इसको इस मिक्सचर को जो हमने बाल्टी में जो चीजें हमें डाली हुई है उसको बीच बीच में हमें इसको इसको मदद से हिलाते रहना है और गर्मियों के मौसम में ये जो लिक्विड खाद है पौधों को मस्त कर देने वाला ये करीब छह से सात दिन में तैयार हो जाता है और अगर आपके इलाके में मौसम ठंडा है तो इसमें करीब इसको तैयार होने में बारह से पंद्रह दिन लगते हैं फिर जो ये खाद तैयार होगा इसका इस्तेमाल आप पौधों में कर सकते हैं उसको प्लांट्स को मस्त कर देने वाला जो तरल खाद हम बनाने जा रहे हैं इस जो भी सामग्री है वो आपको आसानी से मिल जाएगी कुछ सामग्रियाँ आपको गार्डनिंग स्टोर से मिल जाएंगी और कुछ सामग्रियाँ हैं जो वो आपको किसी भी प्रोविजन स्टोर में आसानी से मिल जाएगी सबसे पहले इस खाद को बनाने में मैं जो चीज़ें इस्तेमाल करूँगा उसमें है ये सरसों की खली या मस्टर्ड आ, इसको केक भी बोलते हैं यह बड़ी आसानी से आपको किसी भी गार्डनिंग स्टोर में मिल जाएगी और इसका मैं आधा किलो जो हम सॉल्यूशन तैयार करेंगे तरल खाद के लिए उसमें मैं डाल दूंगा फिर मैं दूसरी चीज़ दूंगा वो है नीम केक या नीम की खली का ये पाउडर है इसका इस्तेमाल नीम में करूंगा और तो इसकी मात्रा मैं लूंगा करीब आधा के जी और मैं इसमें करीब 100 ग्राम जो कॉफ़ी है ग्राउंडेड या पिसी हुई पाउडर उसका भी इस्तेमाल करूंगा और मैं इसमें जैगरी या गुड़ बोलते हैं इसको उसका भी इस्तेमाल करूंगा तो इसकी मात्रा करीब एक के रहेगी और साथ में इस अच्छी खाद को बनाने के लिए मैं इसमें सौ ग्राम चाय की पत्ती का भी इस्तेमाल करूँगा आइए आगे हम वीडियो में देखेंगे कि इस खाद को हम आसानी से अपने घर में ही कैसे बना सकते हैं और फिर हम जब ये खाद बन जाएगा तब इस्तेमाल हम अपने जो भी घर में पौधे हैं चाहे आपने इसको कंटेनर में लगाया हो या पोर्ट में या गमलों में या आपके किचन गार्डन में लगाया हो इसके इस्तेमाल से आप जहां पर भी है जिस भी पौधे में इसका इस्तेमाल करेंगे उससे आपके फूल और जो भी सब्जियां आपने लगाई है वो पौधे इससे मस्त हो जाएंगे सबसे पहले आप इस तरल खाद को बनाने के लिए किसी एक बाल्टी में करीब 10 लीटर पानी ले लीजिए और पानी इसमें दस लीटर ही रहना चाहिए इस दस लीटर पानी में मैं आधा किलो जो अब सरसों की खली है या मस्टर्ड केक उसको डाल देता हूँ और फिर मैं इसमें आधा केजी जो नीम की खली थी उसको भी डाल दूंगा और इसमें मैं 100 ग्राम कॉफ़ी को भी मिक्स कर देता हूँ और अब मैं इसमें जो जैगरी या गुड़ था उसको मैंने पीसेस करके इसमें डाल दिया साथ ही मैंने इसमें चाय की पत्ती भी मिला दी है और हमें अब इसको छः से सात दिन तक रखना है गर्मियों में करीब छः से सात दिन में तैयार हो जाता है और जब टेम्परेचर कम हो तो इसमें करीब बारह से पंद्रह दिन लगते हैं तो इस तरह अब सबको मिलाने के बाद इन सब चीज़ को डालने के बाद आप किसी रोड से लेके इसको मिक्स कर दीजिए और हमें फिर इस बाल्टी को किसी शेड वाली जगह पर रखना है इसको हमें डायरेक्टली किसी धूप में इसे हमें सनलाइट में नहीं रखना है और साथ ही हमें इस जो बकेट थी इसको हम कवर भी कर देंगे सभी चीज़ों को बाल्टी में डालने के बाद आप उसको ढक दीजिए और इस बाल्टी को आपको धूप में नहीं रखना है इसको हम छांव या शेड में रखेंगे इस बकेट को अब शेड में रखे हुए दो दिन हो गए हैं और जैसा आप देख रहे हैं इसमें कुछ बबल्स जैसे निकलने लगे हैं बकेट में जो हमने सोल्यूशन बनाया था उसको आप दिन में दो बार उसको किसी रॉड की मदद से इसे मिक्स करते रहिए तो इसमें जो भी रिलीज होंगे न्यूट्रिएंट्स वो इस पानी में अच्छी तरह मिक्स हो जाएंगे तो इस तरीके से आप दो बार दिन में इसको मिक्स करती रहिए बस ये एक या दो दिन में अब ये जो खाद है ऑर्गेनिक लिक्विड वाला ये तैयार हो जाएगा फिर हम इसका इस्तेमाल अपने गार्डन के पौधों में करेंगे इसको मिक्स करने के बाद इसको आप दोबारा ढक्कन से ढक दीजिए बकेट में जो लिक्विड खाद तैयार होने के लिए रखा था अब उसको देखते हैं उसकी क्या पोजीशन है तो मैं ढक्कन हटा के देखता हूँ कैसा है जैसा आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं कि अब ये खाद तैयार हो गया है और इसका पता करने का तरीका है कि तैयार हुआ है कि नहीं जब ये तैयार हो जाता था, तो इसमें से कुछ मीठी मीठी और भीनी भीनी खुशबू आने लगती है जब ऐसी खुशबू आने लगे तो समझ जाइए कि ये जो लिक्विड फर्टिलाइज़र है तैयार हो गया है और इसका इस्तेमाल आप अपने गमलों के या किचन गार्डन के पौधों में कर सकते हैं इसको इस्तेमाल करने का तरीका मैं आपको बताता हूँ इस लिक्विड फर्टिलाइजर को किस तरीके से यूज करना है वो तरीका मैं अब आपको बताऊंगा ये जो आप लिक्विड खाद देख रहे हैं उसमें आपको थोड़ा पानी मिलाना पड़ेगा उसके बाद आप इसको गमलों या जो भी आपका गार्डन है वहाँ सीधे ही यूज़ कर सकते हैं तो इसको यूज़ करने के लिए आप एक पार्ट लिक्विड फर्टिलाइज़र लीजिए जिसे मैं ले रहा हूँ और फिर इसमें करीब आप आठ से दस पार्ट, पार्ट पानी का मिला दीजिए फिर आप इसको गमलों में देने के लिए यूज़ कर सकते हैं तो मैंने इसको और डायलूट करने के लिए इसमें करीब आठ गुना ज़्यादा पानी मिला दिया है और अब मैं इसको सीधे ही अपने गमलों में डाल दूंगा अब मैं जो लिक्विड खाद डायलूट करा हुआ है उसको मैं गमलों में डाल देता हूँ इस लिक्विड खाद का गमलों में यूज करने से काफ़ी अच्छे रिजल्ट आते हैं और आपने जो भी फल फूल या सब्जियां लगाई हैं उसकी गुणवत्ता और इससे बढ़ जाती है ये जो तैयार खाद है अब काफ़ी दिन चलेगा जब भी आपको यूज़ करना है तो इसको ऐसे ही डायल्यूट करके यूज़ करिएगा और अंत में जब इसके नीचे कुछ मटेरियल और बचा हुआ है उसमें आप फिर जब ये पूरा लिक्विड ख़त्म हो जाए तो दोबारा सा पानी डाल दीजिए और फिर आप इसको एक बार और यूज़ कर सकते हैं और जो रेसिड्यू बाद में बचेगी उसको आप सीधे ही प्लांट्स में डाल सकते हैं घर पर ही आसानी से तरल खाद बनाने वाली जानकारी आपको कैसे लगी आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और साथ ही अन्य ऑर्गेनिक गार्डनिंग करने वालों से इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद फिर मिलेंगे इसी जगह पर तब तक के लिए आप अपने घर में गार्डनिंग करते रहिए